तो हेलो गाइस, हम आपको बताएंगे इसमें Vivo Y27 में रिंगटोन सेट कैसे करें। पहले तो अपनी सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको ढूंढना है साउंड एंड वाइब्रेशन। साउंड एंड वाइब्रेशन पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद नीचे स्क्रॉल करना है। होम सेटिंग पर क्लिक करना है। होम सेटिंग पर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं आप रिंगटोन लगा सकते हैं। यहाँ से कस्टम रिंगटोन में से आप अपना मनपसंद सॉन्ग लगा सकते हैं, जैसे कि हमने लगाया है रिवान। उसके बाद आपको बैठ जाना है। बैठ जाने के बाद आप लोग देख सकते हैं फोन रिंगटोन में आपकी रिंगटोन सेट हो चुकी है।